Assalamualaikum class, this is Haider Riaz, your course instructor for computer introduction to computer science. This is lecture 2 in which we will cover the types of computers. Computers can be divided into different types on the following basis: on the basis of construction, uske construction ke base par, and on the basis of configuration, means uske arrangement ke base par. Ye do main types hain jinke base par hum computers ko divide karte hain. फिर कंस्ट्रक्शन के बेस पर हमारे पास तीन कैटेगरीज आती हैं, एनालॉग कंप्यूटर्स, डिजिटल कंप्यूटर्स एंड हाइब्रिड कंप्यूटर्स. देन डिजिटल कंप्यूटर्स में फर्दर कॉन्फ़िगरेशन के बेस पर, यानी अंदर डिफरेंट पार्ट्स को किस तरीके से अरेंज किया जाता है उसके बेस पर हमारे पास फर्दर ये 6 टाइप्स हैं, जिसमें माइक्रो कंप्यूटर्स हैं, लैपटॉप, पाम टॉप, मेन फ्रेम, मिनी फ्रेम एंड सुपर कंप्यूटर. On the basis of construction, analog computers. Analog computers are designed to measure continuous electrical or physical conditions such as current, voltage, flow, temperature, length or pressure. Analog वो computers हैं जो continuous signal पे processing करते हैं. जैसे कि उसने बताया कि अगर आपने voltage find करना है तो ये वो continuous signal है, तो उसके लिए हमारे पास एक analog computer होना चाहिए. Purpose, mostly analog computers are special purpose computers. Normally they are designed to perform some specific task, not multiple task. वो कह रहे हैं कि हमारे पास जो analog computers हैं वो special purpose होते हैं, वो general purpose नहीं होते हैं. जैसे हमारे computers हैं, कोई भी task perform करवा लें घर में जो है, ये किसी न किसी special purpose के लिए बनाया जाता है और ये उसी को ही fulfill करते हैं. The key component of analog computer is the operational amplifier, and the computer's capacity is determined by the number of amplifiers. यानी हमारे analog signals में amplification की जो property है, उसकी base पर हम उसकी power को determine करते हैं. Example हमारे पास है wristwatches, your car, speedometer, pressure, temperature and fuel gauges. ये सब हमारे पास analog signals हैं. इनके processing के लिए हमारे पास analog computer रखते हैं. The output of an analog computer is often as adjustment to the control of a machine, such as an adjustment to valve that controls the flow of steam to the turbine generator. अब ये जो कि continuous signal है, कोई discrete signal नहीं है, तो इसके output भी ऐसे continuous signal होगी. अगर किसी कहीं पर कोई water flow है, liquid flow है, यानी जैसे आपका car engine है, उसके अंदर engine में कितने amount of petrol जाता है, ठीक है, उस चीज को control करने के लिए हमारे पास analog signal होता है. It is used in the temperature setting to control the oven for the baking. They have been widely used in simulating the operation of aircraft, nuclear power plants, and industrial chemical processes. So, har aisi jagah jahan par hamare paas discrete ki bajaye continuous signal hoga, wahan par hamare paas ek analog computer use hoga. Aur ye special purpose hote hain. Sirf koi na koi specific task perform karenge. Hamare paas then construction ki base pe dusra category aati hai, digital computers. The digital computers are designed to perform daily routine tasks such as writing letters, sending emails, performing calculation in an office or creating database to store large amount of data. जो हमारे पास हर ऐसा computer जो discrete signal पर work करे, discrete signal में digital signal हम क्योंकि कहते हैं कि ऐसी language इसमें सिर्फ दो ही digits हैं 0 और 1. हर computer जो सिर्फ 0 1 पर work करे उसको हम कहेंगे it is a digital computer. हम इसे जो हमारे पास डेली डिजिटल कंप्यूटर्स हैं ये जनरल पर्पस होते हैं, हम इनसे डेली टास्क जितने भी हमारे डेली लाइफ के रूटीन टास्क हैं हम वो सारे इसे परफॉर्म कर सकते हैं. की कंपोनेंट आईसी, तो हमारे डिजिटल कंप्यूटर्स में क्या यूज होता है, इंटीग्रेटेड सर्किट जिसके ऊपर हमारे पास ट्रांजिस्टर, मिलियंस ऑफ बिलियंस ऑफ ट्रांजिस्टर अटैच होते हैं. एग्जाम्पल पर्सनल कंप्यूटर्स, लैपटॉप, मेन फ्रेम, सुपर, एंड ये जो हम आगे इसकी कन्फिगेशन के बेस पे ये टाइप्स हैं इनको आगे देखेंगे. हम डिजिटल कंप्यूटर यूज करते हैं हमारी जो रूटीन वर्क है, जैसे वर्ड प्रोसेसिंग इज द मोस्ट कॉमन एप्लीकेशन, अकाउंटिंग के लिए यूज करते हैं, रिकॉर्ड कीपिंग, इंफॉर्मेशन, इन्वेंट्रीज एंड पर्सनल फाइल्स, किसी को शॉप है उसमें इन्वेंट्री की कीपिंग करनी है, कितना स्टॉक है, कितना रह गया, ये सारी चीज़ें हम डिजिटल कंप्यूटर से परफॉर्म करते हैं. इंडस्ट्रियल यूज, साइंस में, रिसर्च एंड डिवेलपमेंट में, कम्प्लेक्स मैथमेटिकल कंप्यूटेशंस के अंदर हम इनको यूज करते हैं. और हमारी कंस्ट्रक्शन के बेस पे थर्ड टाइप है हाइब्रिड कंप्यूटर. अ कंप्यूटर विच पोजेसेस द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ बोथ एनालॉग एंड डिजिटल कंप्यूटर इज कॉल्ड हाइब्रिड कंप्यूटर. यानी ऐसा मिक्स उनका कि जो एनालॉग सिग्नल ले और आउटपुट आपको डिजिटल दे दे,
या डिजिटल इनपुट लेके आउटपुट आपको एनालॉग करें, तो यानी दोनों चूंकि दोनों चीज़ों पर वर्क हो रहा है इसलिए हम इसको हाइब्रिड कंप्यूटर कहते हैं। सम कंप्यूटर्स कंबाइन द फंक्शन ऑफ बोथ एनालॉग एंड डिजिटल कंप्यूटर्स। जैसे हमारी हॉस्पिटल में ईसीजी मशीन होती है, उसके हमारी जो उनकी पिन्स होती हैं वो हमारी बॉडी पर अटैच की जाती हैं, जिससे हमारा कंटिन्यूस जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है, इलेक्ट्रिकल पल्स है, जो एनालॉग सिग्नल है, वो हमारा कंप्यूटर को इनपुट में मिलती है। और कंप्यूटर इटसेल्फ डिजिटल है, वो डिजिटल प्रोसेसिंग करता है, तो इसलिए उसमें एनालॉग कैपेबिलिटी भी हुई और डिजिटल, इसलिए ईसीजी मशीन इज अ हाइब्रिड कंप्यूटर। देन कॉन्फ़िगरेशन, जैसे हमने कंस्ट्रक्शन के बेस पे बस तीन थे, एनालॉग डिजिटल एंड हाइब्रिड। देन डिजिटल में आगे फर्दर उनकी कॉन्फ़िगरेशन यानी अरेंजमेंट के बेस पर हमारे पास कई कैटेगरीज बनती हैं, जिसमें पहली है माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर्स आर ऑल्सो नोन एज द पर्सनल कंप्यूटर्स और सिंपली पीसीज। दे आर ऑल्सो कॉल्ड डेस्कटॉप कंप्यूटर्स। माइक्रो कंप्यूटर्स आर द मोस्ट कॉमन, स्मॉलेस्ट एंड वेरी चीप कंप्यूटर्स। ये माइक्रो कंप्यूटर्स हमारे कॉमनली हर हाउस होल्ड में हर नॉर्मल यूज में आपको मिलेंगे। कंप्यूटर्स ये 1970 में डेवलप किए गए थे। सिंगल माइक्रो प्रोसेसर में कैरी मोर देन 100,000 ट्रांजिस्टर, यानी एक माइक्रो प्रोसेसर की जो चिप होगी उसके अंदर थाउजेंड ऑफ हंड्रेड मिलियन ऑफ बिलियन ऑफ ट्रांजिस्टर होंगे, और जितने हमारे ट्रांजिस्टर ज़्यादा होंगे उतनी हमारी कंप्यूटेशनल पावर ज़्यादा होगी। पर्सनल कंप्यूटर का साइज़ आपके सामने है, घर में आपके डेस्कटॉप पीसीज होते हैं, मैक्सिमम एक टेबल के ऊपर आपको स्पेस, टेबल में भी एक 1/4 टेबल की स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। फिर आपके पास दूसरी कॉन्फ़िगरेशन है टावर पीसीज की, सेम पर्पज़ है, ये फ्लैट बेड है, ये फ्लैट बेड है और ये टावर कॉन्फ़िगरेशन है। Used, they are being widely accepted and used in business at home and in educational institutes. ठीक है, business पे, घर में, entertainment के लिए, educational purposes के लिए हम इनको use करते हैं, और हम उनको आपस में different personal computers को आपस में connect करके एक local area network भी create कर सकते हैं। Second हमारी configuration base पे है laptops. A laptop computer, also known as a notebook, is a small mobile personal computer usually weighing from 1 to 3 kilograms. यानी कि हमारे पास छोटा मिनी कंप्यूटर होगा जो कि होगा पर्सनल कंप्यूटर ही कहलाएगा, जो कि मैक्सिमम 1 to 3 किलोग्राम्स में ऑक्यूपाई करेगा, वेट करेगा। और नोटबुक अगर हमारी इससे भी छोटी होंगी, जो ए फोर शीट साइज़ के बराबर होंगी और मैक्सिमम 1 kg उनका वेट होगा, हम सब नोटबुक्स कहते हैं। लैपटॉप्स कंटेन कंपोनेंट्स दैट आर सिमिलर टू दोज इन द डेस्कटॉप कंप्यूटर पार्ट्स एंड परफॉर्म द सेम फंक्शन बट आर डिजाइन फॉर मोबाइल यूज एंड एफिशिएंट पावर कंजम्पशन। हमारे पास मेन की फीचर लैपटॉप कंप्यूटर में था मोबिलिटी। हम पूरे अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर के पावर को कहीं में भी लेकर मूव कर सकते हैं, ये हमारे इसमें मेन एडवांटेज था। इसलिए हमारे पास इसमें LCD यूज होती है, इट इज़ ईजी टू कैरी। ठीक है, बिल्ट इन कीबोर्ड होता है हमारे पास, उसमें माउस के लिए हम टच पैड यूज़ करते हैं, ट्रैक पैड। ये हमारे पास पहले पॉइंटिंग स्टिकिंग भी आता था जिसको हम मूव करते थे। लैपटॉप्स आर जनरली पॉपुलर अमंग स्टूडेंट्स, ट्रेवलर्स एंड बिजनेसमैन। कोई ऐसा पर्सन जिसको हर वक्त अपने साथ मशीन रखनी हो और उसे एक जगह से दूसरी जगह कैरी कर रहे हैं और ऑन द गो उस पर वर्किंग कर रहे हैं, ऐसे बंदों के लिए द मोस्ट सुटेबल मशीन इज द लैपटॉप। जैसे स्टूडेंट्स हैं, एक क्लास से दूसरी क्लास में जाके परफॉर्म करते हैं, घर से यूनिवर्सिटी लेकर जाते हैं, यूनिवर्सिटी से फिर घर ले आते हैं, वहाँ पर उनको पोर्टेबिलिटी चाहिए, तो इसलिए उनके लिए बेस्ट सुटेबल लैपटॉप्स हैं। फिर हमारे पास पाम टॉप्स हैं जिनमें को हम टेबलेट्स भी कहते हैं। अ स्मॉल कंप्यूटर दैट लिटरली फिट्स इन योर पाम कंपेयर टू फुल साइज कंप्यूटर, पाम टॉप्स आर लिमिटेड बट दे आर प्रैक्टिकल फॉर सर्टन फंक्शन सच एज फोन बुक्स एंड कैलेंडर्स। यानी अगर हम पाम टॉप्स के ऊपर कम्प्लेक्स एग्जीक्यूशन तो नहीं करते, लेकिन ये हमारी जो नॉर्मल रूटीन है, हमने कहीं कोई नोट करना हो, कोई फ़ोन नंबर्स नोट करने हो, मार्किंग करनी हो, कोई नोट्स लिखने हो, तो उसके लिए हमारे पास बेस्ट चीज़ पाम टॉप कंप्यूटर्स हैं। दे आर ऑल्सो कॉल्ड हैंड हेल्ड कंप्यूटर्स, पॉकेट कंप्यूटर्स और PDA पर्सनल डेटा असिस्टेंट। द प्राइमरी इनपुट डिवाइस ऑफ अ PDA इज अ स्टाइलस। स्टाइलस इज एन इलेक्ट्रॉनिक पेन एंड लुक्स लाइक अ स्मॉल बॉल पेन। जैसे हमारे पास सिंपल पेन होता है, वो भी हमारे पास स्टाइलस एक पेन होता है जिसकी टिप एक मैग्नेटिक हेड होता है, जिसके बेस पे हम जो हमारी डिवाइस होगी, टैबलेट डिवाइस होगी, हम उस पर बिल्कुल हमारे बॉल पॉइंट की तरह हम लिखेंगे और वो उसी तरह इनपुट को फीड करेगा और वैसे ही वर्किंग करेगा। तो बेसिकली
इसका मेन पर्पस क्या है, नोट्स को राइट करना। देन हमारी कॉन्फ़िगरेशन के बेस पर नेक्स्ट कंप्यूटर आता है मेन फ्रेम कंप्यूटर। आप देख सकते हैं कि मेन फ्रेम कंप्यूटर एक रूम, मल्टीपल रूम के साइज की स्पेस ऑक्यूपाई कर रही है। अब मेन फ्रेम कंप्यूटर आल्सो नोन एज द बिग आयरन इज अ हाई परफॉर्मेंस कंप्यूटर यूज फॉर लार्ज स्केल कंप्यूटिंग पर्पजेज दैट रिक्वायर्स ग्रेटर अवेलेबिलिटी एंड सिक्योरिटी ऑफ डाटा देन अ स्मॉलर स्केल मशीन कैन ऑफर। यानी मेन फ्रेम कंप्यूटर हम ऐसे इंडस्ट्रीज के लिए यूज़ करते हैं जहाँ पर हमें बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन पावर चाहिए होती है, यानी हमने कम्प्लेक्स कंप्यूटेशन परफॉर्म करने हैं, या हमको बहुत ऐसी जगह पर हमने जहाँ पर मेरे थाउजेंड्स ऑफ यूजर एट द सेम टाइम किसी सेम एप्लीकेशन को एक्सेस करेंगे, उसके लिए हम जब हमें कंप्यूटेशन पावर चाहिए होती है तो हम मेन फ्रेम कंप्यूटर पर स्विच करते हैं। इन द पास्ट अ टिपिकल मेन फ्रेम माइट हैव ऑक्यूपाइड 2,000 to 10,000 स्क्वेयर फीट। नाउ द मेन फ्रेम कंप्यूटर स्पेशली रिक्वायर्स अ वेरी लार्ज क्लीन रूम विद द एयर कंडीशनर। यानी 2,000 to 10,000 इज अ वेरी बिग एरिया, यानी यहाँ के आपके एक ग्राउंड के साइज के मुताबिक भी एरिया बन जाता है जिसमें हमारा ये पूरा मेन फ्रेम कंप्यूटर ऑक्यूपाई करते हैं। वर्किंग हिस्टोरिकली मेन फ्रेम्स हैव बीन एसोसिएटेड विद सेंट्रलाइज्ड रादर देन डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग। मेन फ्रेम कंप्यूटर्स आर यूजुअली लार्ज एंड एक्सपेंसिव कंप्यूटर्स। थाउजेंड्स ऑफ यूजर कैन वर्क एट ए टाइम ऑन द मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। फॉर एग्जाम्पल IBM S390 मेन फ्रेम कैन सपोर्ट 50,000 यूजर्स साइमल्टेनियसली। यानी कि हम चूँकि सेंट्रलाइज कर देते हैं सारा का सारा सर्वर हमारा एक एरिया पर होता है, तो जितना भी हमारा यूजर होगा, अब मैक्सिमम वो कह रहे हैं कि ये S390 हमारा 50,000 यूजर एट ए टाइम सपोर्ट कर सकते हैं। यानी अगर मैंने कोई एक वेबसाइट की एप्लीकेशन बनाकर लॉन्च की है और मैं चाहता हूँ कि वो वर्ल्ड वाइड मेरे सारे हर लोग उसको एक्सेस कर सकें, तो मैं उसके लिए मेन फ्रेम कंप्यूटर यूज़ करूँगा कि जो मैक्सिमम नंबर ऑफ यूजर्स को सपोर्ट कर सके। जैसे आज आपके पास फेसबुक की वेबसाइट है, अब उस वो जो मेन फ्रेम कंप्यूटर यूज़ कर रहे हैं वो करोड़ों में यूज़र को सपोर्ट करते हैं, तो जितना आप उसको एक्सपेंड करते जाएंगे वो यूज़र के बेस पर उतना वो बड़ा होता जाएगा। अब उनके जो फेसबुक का डाटा वेयर हाउस है वो 3 फुटबॉल ग्राउंड के बराबर आपका डाटा वेयर हाउस है उनका। और इसी तरह मेन फ्रेम कंप्यूटर के लिए फिर सेपरेट ऑपरेटिंग सिस्टम डिज़ाइन किए जाते हैं। द मेन फ्रेम कंप्यूटर्स आर स्पेशली यूज्ड एज अ सर्वर ऑन द वर्ल्ड वाइड वेब। द मेन फ्रेम कंप्यूटर्स आर यूज्ड इन लार्ज ऑर्गेनाइजेशन सच एज बैंक्स, एयरलाइंस एंड यूनिवर्सिटीज वेयर मैनी पीपल need frequent access to the same data which is usually organized into one or more huge databases. जब आपके पास ऐसी एप्लीकेशन हो कि सेम एप्लीकेशन है, सेम डाटा है, लेकिन उसको एक्सेस करने वाले बहुत ज़्यादा यूजर्स हैं, तो उस जगह पर हम मेन फ्रेम कंप्यूटर्स को प्रेफर करते हैं। हमारे पास ऑन द बेसिस ऑफ कॉन्फ़िगरेशन नेक्स्ट कंप्यूटर है मिनी फ्रेम कंप्यूटर। The mini frames were first introduced in early 1960s. A mini computer is a class of a multi-user computer that lies in the middle range of the mainframe computers and the microcomputers. हमने पहले पढ़ा कि माइक्रो कंप्यूटर जो हैं वो पर्सनल कंप्यूटर के लिए यूज़ होते हैं, यानी हाउस होल्ड में एजुकेशनल पर्पस के लिए स्टूडेंट्स और बिजनेस मैन उनको यूज़ करते हैं। लेकिन जब हमने बात की थी कि हमने एप्लीकेशन नंबर ऑफ यूजर्स को इंक्रीज करने सेम एप्लीकेशन के लिए, देन हम मेन फ्रेम पर गए थे जो कि थाउजेंड्स ऑफ यूजर्स को सपोर्ट करता है। लेकिन अब हमको थाउजेंड्स ऑफ यूजर पर भी नहीं जाना और हमको पर्सनल कंप्यूटर यानी सिंगल यूजर पर भी नहीं रहना, तो हमने इन बिटवीन एक कॉन्फ़िगरेशन बनाई जिसका नाम रखा हमने मिनी फ्रेम कंप्यूटर। ये हंड्रेड्स ऑफ कस्टमर्स को, क्लाइंट्स को सपोर्ट करेगा और हम इसको जो ये इसकी जो कंप्यूटेशनल पावर है वो हमारी मेन फ्रेम से कम होगी लेकिन पर्सनल कंप्यूटर से बहुत ज़्यादा होगी। दे आर स्मॉलर इन साइज देन द मेन फ्रेम एंड ऑफर फैसिलिटीज सच एज स्पीड, स्टोरेज कैपेसिटी एंड सर्विसेज। अ मिनी कंप्यूटर एंड पेरिफेरल इक्विपमेंट्स कैन यूजुअली फिल अ स्मॉल रूम। ठीक है, हमारा जो मेन फ्रेम था
वो तो एक ग्राउंड के बराबर स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा था, लेकिन हमारे पास जो मिनी कंप्यूटर है वो एक रूम को फिल कर सकता है। अब मिनी कंप्यूटर टिपिकली इज टिपिकली अबाउट द साइज एंड शेप ऑफ अ वार्डरोब माउंटेड इन अ सिंगल टॉल रैक। अब मिनी कंप्यूटर में भी डिपेंड करता है, किसी में एक कबर्ड के साइज के मुताबिक मिनी कंप्यूटर होगा और किसी में हाफ रूम के मुताबिक या फुल रूम के मुताबिक मिनी कंप्यूटर होगा, डिपेंड ऑन द यूजेज कि कितने नंबर ऑफ यूजर्स आपको एट ए टाइम सपोर्ट करते हैं। मिनी कंप्यूटर्स आर कॉमनली यूज्ड एज अ सर्वर लाइक अ स्मॉल मेन फ्रेम इन द नेटवर्क एनवायरनमेंट एंड हंड्रेड्स ऑफ यूजर कैन बी कनेक्टेड टू द नेटवर्क विद द मिनी कंप्यूटर एट ए टाइम। हम नॉर्मली किसी भी पर्सनल ऑर्गेनाइजेशन सिंपल प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में उनकी अपनी इंटरनल वर्किंग के लिए वो सर्वर डिज़ाइन करते हैं जिसके ऊपर उनके सिर्फ एम्प्लॉयज एक्सेस कर सकते हैं और वो एम्प्लॉयज हंड्रेड्स में होते हैं, तो उनके लिए वहाँ पर जो बेस्ट सुटेबल कंप्यूटर है वो मिनी कंप्यूटर है। नाउ द टर्म मिड रेंज कंप्यूटर एंड द सर्वर रिप्लेस द वेनरेबल मिनी कंप्यूटर डेजिग्नेशन, यानी हम मिड रेंज कंप्यूटर्स को हम मिनी कंप्यूटर से रिप्लेस कर चुके हैं। जैसे कि मैंने बताया मिनी कंप्यूटर्स आर यूज्ड इन बिजनेस एजुकेशन एंड मैनी अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स। अब हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में भी जो हमारी डिफरेंट लैब्स होती हैं उन सब में पीसीज को अगर चार लैब्स हैं चारों में 50-50 कंप्यूटर्स हैं तो 200 यूज़र बना 200 यूज़र के लिए हमारे पास एक सर्वर बनाएंगे जो मिनी फ्रेम कंप्यूटर यूज़ किया जाएगा उसमें। ऑन द बेसिस ऑफ कॉन्फ़िगरेशन हमारे पास जो लास्ट कॉन्फ़िगरेशन है कॉन्फ़िगरेशन के बेस पर डिजिटल कंप्यूटर्स के अंदर वो आती है सुपर कंप्यूटर। सुपर कंप्यूटर इज अ लार्ज कंप्यूटर और अ कलेक्शन ऑफ कंप्यूटर दैट एक्ट एज वन लार्ज कंप्यूटर कैपेबल ऑफ प्रोसेसिंग इनॉर्मस अमाउंट ऑफ डाटा। दे आर द फास्टेस्ट एंड मोस्ट पावरफुल टाइप ऑफ कंप्यूटर। यानी हमने हमारे पास जो मिनी कंप्यूटर्स थे और मेन फ्रेम कंप्यूटर्स थे ये तो यूज़र के बेस पर थे ना कि हमारे पास कितने नंबर ऑफ़ यूज़र उसको एक्सेस कर सकते हैं। सुपर कंप्यूटर में हम यूज़र की बात नहीं होती, सुपर कंप्यूटर में ऐसा नहीं होगा कि हमारे पास हंड्रेड या थाउजेंड ऑफ मिलियंस ऑफ यूज़र उसके साथ अटैच होंगे। सुपर कंप्यूटर बनाया जाता है कि जो ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा को प्रोसेस कर सके, दे आर और ये फास्टेस्ट होते हैं और इनकी कंप्यूटेशनल पावर अनपैरेलल होती है। अ सुपर कंप्यूटर कैन एग्जीक्यूट वन इंस्ट्रक्शन इन अ पीको सेकेंड। पीको सेकेंड मीन अ थाउजेंड बिलियंथ ऑफ अ सेकेंड। आप यहाँ से इमेजिन कर सकते हैं, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि सेकेंड का इतना स्मॉल पार्ट भी हो सकता है। मोस्टली दे आर बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल ऑफ पैरेलल प्रोसेसिंग। दे हैव एक्स्ट्रा ऑर्डनरी हाई स्पीड ड्यू टू द यूज ऑफ सेवरल प्रोसेसर कनेक्टेड इन द पैरेलल। हमारे पास सुपर कंप्यूटर के अंदर थाउजेंड्स ऑफ हंड्रेड ऑफ थाउजेंड ऑफ प्रोसेसर होंगे जो उनको अटैच करके एक प्रोसेसर बना एक कंप्यूटर बनाया जाएगा और उसके अंदर हमारी जो टास्क होता है वो पैरेलली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है हर प्रोसेसर के अंदर। कोलम्बिया इज अ सुपर कंप्यूटर बिल्ट बाय अ सिलिकॉन ग्राफिक्स फॉर नासा। इट्स मेन पर्पज वॉज टू स्टिमुलेट द वायलेंट कोलिजन एंड मर्जर ऑफ स्पायरल गैलेक्सीज। यानी नासा ने जब हमारी इंटर गैलेक्सी स्पेस गैलेक्सीज को स्टडी करना स्टार्ट किया तो वहाँ पर आपके पास ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा था, उसको प्रोसेस करने के लिए हमारे पास कोई ऐसे कंप्यूटर चाहिए था जो इतना इतने ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा को एक साथ प्रोसेस कर सके। जैसे हमारे पास एक टास्क है वेदर फोरकास्टिंग। अब वैसे वेदर फोरकास्टिंग इज़ नॉट अ बिग डील, लेकिन क्या है हमारी दुनिया में हर लोकेशन पर डिफरेंट एरिया में सेंसर्स लगे हुए हैं। अब हमारे लाखों सेंसर डेली बेसिस पर डेटा जनरेट कर रहे हैं और डेली बेसिस में नहीं डेली और हर घंटे हर आफ्टर एवरी मिनट दे आर गिविंग द वैल्यूज। अब आपके यहीं से इमेजिन कर लें कि अगर आपके हर घंटे के अंदर एक घंटे के अंदर थाउजेंड्स ऑफ जीबीज ऑफ पीटा फ्लॉप्स पीटा टेराबाइट बीटा पाई टेराबाइट साइज का अमाउंट ऑफ डेटा जनरेट हो रहा है तो हमारे पास कोई ऐसी मशीन चाहिए जो एक घंटे का इतना जो डाटा है उसको फौरन प्रोसेस करे और फिर फ्री होकर नेक्स्ट अगले जो आवर का डाटा होगा उसको भी प्रोसेस करे। तो मुझे ह्यूज अमाउंट ऑफ कंप्यूटेशनल पावर चाहिए जिसकी वजह से जो वेदर फोरकास्टिंग होती है इसके अंदर भी सुपर कंप्यूटर यूज किए जाते हैं। अच्छा ये जो सुपर कंप्यूटर इन्होंने बताया था जो सिलिकॉन ग्राफिक्स ने नासा के लिए बनाया था उसके अंदर 10,240 प्रोसेसर
थे, यानी हमने इतने प्रोसेसर्स को कंबाइन करके एक कंप्यूटर बनाया था और उसके अंदर 20 TB ऑफ रैम थी, यानी 1 TB क्या होता है हमारे पास अप्रोक्सीमेटली 1000 GB। तो 20 TB मतलब 20,000 GB सिर्फ उस सुपर कंप्यूटर की रैम थी, एंड 440 TB ऑफ स्टोरेज एंड 10 PB ऑफ आर्काइव स्टोरेज। आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी कंप्यूटेशनल पावर कितनी हो सकती है, और चूंकि हमारे पास ह्यूज अमाउंट ऑफ डाटा है तो हमारे पास 20,000 और सिर्फ रैम है जो कंप्यूटर हमारा एट द स्पॉट प्रोसेस करेगा। तो इसलिए हमारा ये डिज़ाइन किया, और इसके पर मल्टीपल यूजर्स की इसमें कहानी नहीं होती सुपर कंप्यूटर में। सुपर कंप्यूटर आर नॉर्मली यूज इन लार्ज ऑर्गेनाइजेशन, रिसर्च लेबोरेटरीज, एरोस्पेस सेंटर, लार्ज इंडस्ट्रियल यूनिट्स, एटॉमिक रिएक्टर्स और द प्लेसेस वेयर हाई प्रोसेसिंग स्पीड इज रिक्वायर्ड। तो आपको यहीं से अंदाजा हो गया कि सुपर कंप्यूटर्स हमारे रिसर्च पर्पसेस के लिए यूज होते हैं, जहाँ पर हमारे कम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शंस को एग्जीक्यूट करना होता है, हमारे यूजर्स उन पर फोकस नहीं होता। जबकि हमारे पास जो मेन कंप्यूटर फ्रेम था, मिनी फ्रेम था, हमारे इनमें प्राइमरी फोकस क्या था, यूजर। हमें कंप्यूटेशनल पावर चाहिए थी इन टर्म्स के कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ यूजर सपोर्ट कर सकता है। तो सुपर कंप्यूटर में आके यूजर्स की कहानी ख़त्म हो जाती है, और इटसेल्फ एक सिंगल इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए पावर चाहिए होती है। तो आज हमने कंस्ट्रक्शन के बेस पे 3 कैटेगरीज देखी, डिजिटल कंप्यूटर, एनालॉग कंप्यूटर एंड इन दोनों का मिक्सचर हाइब्रिड कंप्यूटर। फिर डिजिटल कंप्यूटर्स के अंदर फर्दर कॉन्फ़िगरेशन के बेस पर, अब देखें ना कॉन्फ़िगरेशन यहीं से पता चल रहा है कि एक चीज़ वही है, एक में 100 प्रोसेसर हैं, एक में 1000 प्रोसेसर हैं, एक डिफरेंट पर्पसेस के लिए, एक दूसरा डिफरेंट पर्पस के लिए। तो हमने सिर्फ कॉन्फ़िगरेशन को उसको चेंज किया है, और इसकी बेस पर हमने एक न्यू टाइप डिज़ाइन की है, इसलिए कॉन्फ़िगरेशन के बेस पर हमारे पास अप्रोक्सीमेटली 5 to 6 types क्रिएट हुई। आज का हमारे लिए इतना ही काफ़ी है, इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।